तो दोस्तों फाइनली हो गई है हमारी गाड़ी कंप्लीट। ये बहुत तकलीफ़ दे रही थी और मिसिंग कर रही थी। मैंने कंपनी में दिखाया, वहाँ 60-70 हज़ार रुपये लगा दिए उन लोगों ने, और मेरे से बोला कि नोज़ल भी बदल दिया है, और फिर भी मेरा काम सेटिस्फैक्ट्री हुआ नहीं। अब मेरे को किसी ने इनका बताया, भाईजान का, तो ये हमारे भाईजान ने इसको बिल्कुल गाड़ी को किया है। अब मैं उसको चला के देखता हूँ, काम भी बहुत सस्ते में हो गया है मेरा, और अब मैं गाड़ी चला के और फिर इनको इसकी रिपोर्ट देता हूँ थोड़ी सी चलने के बाद। वैसे काम मेरे को लगता है कि अब कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। धन्यवाद। तो दोस्तों हमारे पास में आई है आज महिंद्रा की अल्ट्रॉस, डीजल इंजन है और गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा मिसिंग है। मिसिंग देख सकते हैं आप, वीडियो में आपको दिख रहा हो नहीं दिख रहा हो। अभी इंजन दिखाता हूँ मैं आपको। गाड़ी 1,12,000 चली हुई है। गाड़ी अभी 4-5 दिन पहले कंपनी गई थी, तो ये इस टाइप से आरपीएम भी फास्ट हो जाते हैं थोड़ी देर बाद। कंपनी गई थी तो कंपनी वालों ने एक इंजेक्टर ख़राब बता के और इसका काम कर दिया था। ये एक्सीलेटर पे से पैर हटा रखा है, गाड़ी ऑटोमेटिक है और ये आरपीएम फास्ट होगा इसके। एक इंजेक्टर ख़राब बता के इंजेक्टर चेंज कर दिया कंपनी वालों ने, फिर उसके 3-4 दिन बाद ये वापस से प्रॉब्लम आने लग गई इंजन मिसिंग की। गाड़ी के अंदर काफ़ी ज़्यादा मिसिंग है। मीटर के अंदर चेक लाइट भी शो हो रही है। आरपीएम हमारे 1200 के समथिंग है, लेकिन हम जब ब्रेक पेडल प्रेस करेंगे तो हमारा आरपीएम नॉर्मल हो जाएगा, क्योंकि इंजेक्टर जब मिसफायर होता है तो इंजन नॉक सेंसर की मदद से आरपीएम को थोड़ा सा फास्ट कर देता है, जिसकी वजह से इंजन हमारा कम हिलता हुआ दिखाई दे। ब्रेक पेडल हमने छोड़े, ये आरपीएम फास्ट। फॉल्ट कोड हमारा सिलेंडर नंबर 4, करंट डीटीसी है। 1 नंबर का तो सॉकेट निकाला होगा, उसकी वजह से कोड बन रहा है। P0087 फ्यूल प्रेशर लो की वजह से बनता है। हो सकता है उन्होंने एयर वगैरह निकाली हो, उसकी वजह से कोड बना हो। अब इसको करते हैं क्लियर। चेक लाइट चली गई और आरपीएम नॉर्मल हो गया, लेकिन गाड़ी के अंदर अभी भी मिसिंग बाकी है। फॉल्ट कोड रिपीट चेक करते हैं, नो टेबल कोड। लाइव डाटा लेंगे चारों इंजेक्टर का, तो हमारा स्कैनर डाटा नहीं दे रहा है, इसके नया अपडेट नहीं आया है गाड़ी के अंदर, तो हमें मैन्युअली चेक करना पड़ेगा। गाड़ी के अंदर P0272 सिलेंडर नंबर 4 इंजेक्टर डिफाइंड अबव मैक्सिमम लिमिट, वो आरपीएम हमारे वापस से फास्ट हो गए। बाकी चेक लाइट शो नहीं हुई है अभी, लेकिन कोड हमारा करंट में आ गया है, तो चेक लाइट थोड़ी बहुत देर में आ जाएगी। इसको क्लियर करके वापस से हमारा आरपीएम नॉर्मल हो गया। अब गाड़ी को मैनुअली तरीके से चेक करते हैं। तो जो हमारा 4 नंबर का कोड आ रहा है, हम 4 नंबर का इंजेक्टर का सॉकेट निकालेंगे। लगाओ।
4 नंबर हमारा काम बिल्कुल नहीं कर रहा है। 3 नंबर, 3 नंबर काम कर रहा है, लगा दो। 2 नंबर, 2 नंबर भी काम कर रहा है, लगा दो। गाड़ी बंद करके स्टार्ट कर, सिलेंडर ऑफ है अभी। आजा बाहर, 1 नंबर का निकाल। बस लगा दो, लगा दो। चलो करो, गाड़ी बंद करो। तो हमारा 4 नंबर इंजेक्टर जो है वो काम नहीं कर रहा है। तो हम 4 नंबर इंजेक्टर में ब्रेक लीकेज चेक करेंगे कि हमारा ब्रेक आ रहा है या नहीं आ रहा है। 1 नंबर में आ रहा है, 2 में भी आ रहा है, 3 में भी आ रहा है। चार में भी है। तो इसकी बॉडी चेक करते हैं हमारे शॉर्टिंग टेस्टर से। छोड़ के दबाओ बस। बॉडी तो शॉर्ट नहीं है हमारी, मतलब हमारा इंजेक्टर का ही फॉल्ट है। तो खुलवाते हैं इसका इंजेक्टर। और कंपनी वालों ने ये इंजेक्टर चेंज किया था। 1 नंबर इंजेक्टर में फॉल्ट था। तो ये इंजेक्टर भी हम चेक करेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट था जो कंपनी वालों ने चेंज कर दिया। ये G4 BS6। तो अब 4 नंबर इंजेक्टर इसका खुलवाते हैं। तो हमारे 2 इंजेक्टर एक साथ बाहर करना रहेंगे। जैसे स्विफ्ट वगैरह में चिड़िया आती है इस टाइप की, दोनों इंजेक्टर एक साथ लॉक हैं इसके। डीजल पूरी तरह सुखा लेंगे कि पिस्टन पे डीजल नहीं जाए। और ये बिल भेजा जो आपने, वो वाला इंजेक्टर भी ले लें। तो ये हमारे तीनों इंजेक्टर हैं। ये हमारा 4 नंबर जो काम नहीं कर रहा था, ये 3 नंबर जो साथ में निकालना पड़ा उसका, और ये जो 1 नंबर है ये कंपनी ने चेंज करा था। तो हम सबसे पहले हमारा 4 नंबर इंजेक्टर जो है ये चेक करते हैं। शॉर्टिंग तो हमने चेक कर ली है, अब मशीन पे चेक करते हैं। तो अभी हम ओपन स्प्रे देखेंगे, रीडिंग वगैरह नहीं लेंगे। डेल्फी। तो हमारा इंजेक्टर जो है I20 पे स्प्रे करेगा और रीडिंग लेते हैं इसकी इमेजिन।
बार होएगा तब हमारा इंजेक्टर फायर करेगा। इमेसन पे एक बार नोजल ने स्प्रे करा, लॉक हो गया, और फिर से स्प्रे करा। इंजेक्टर जो है, हमारा इंजेक्टर जो है वो लॉक है। तो हमारा 812 वाला जो इमेसन है वो तो थोड़ी देर रुक के फायर कर गया, लेकिन जो हमारी आइडल पे दिक्कत आ रही है, जो इंजन हमारा वाइब्रेशन कर रहा है, वो आइडल चेक करना है। आइडल हमारा 400 बार पे चलेगा। तो स्टार्ट करा और ये रीटेस्ट आइडल पे हमारा इंजेक्टर अगर स्प्रे कर जाता है तो हम समझ लेंगे कि हमारा इंजेक्टर ओके है। लॉक था वो ओपन हो गया। जो प्रेशर हमारा 400 बार पहुंच गया है, बाकी इंजेक्टर हमारा फायर नहीं कर रहा है। तो खोलते हैं ये इंजेक्टर। कभी भी इंजेक्टर खोलें तो वाइसर को फ्री कर लें, जैसे हमारा घूम रहा है वाइसर। क्योंकि होता है क्या, वाइसर अगर केप से पकड़ करा हुआ रहता है तो हमारी कंट्रोल वाल की पिनें टूट जाती हैं। और यहाँ पे चोट भी मारने थोड़ी, क्योंकि पकड़ करा रहता है तो कंट्रोल वाल टूटने का डर नहीं है। ये हमारा फैन जो है बहुत ज़्यादा लॉक है, इसकी वजह से दिक्कत आ रही है। और जो हमारा 1 नंबर इंजेक्टर जो कंपनी वालों ने बदला है, इसको भी खोल के देखते हैं कि इसका बॉडी शॉर्ट है या सिर्फ कंट्रोल वाल की ही दिक्कत है। ये इंजेक्टर भी हमारा सिर्फ लॉक है। अब इसका कंट्रोल वाल हम फ्री करने की कोशिश करते हैं अल्ट्रासाउंड करके। अगर फ्री हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर कंट्रोल वाल नया डालेंगे। तो हमने ये अल्ट्रासाउंड कर लिया है, लेकिन उसके बाद भी हमारा फैन फ्री नहीं हो रहा है। अब फैन हम निकालने जाएंगे तो टूट जाएगा। ये थोड़ा थोड़ा सा घूम रहा है बस ही। तो इसमें वाल नया डालेंगे हम। हमारे पास से BS6 लेते हैं हमारी आइडल की रीडिंग 400 बार वाली। पहले हमारा 400 बार नहीं चला था। अब पायलट भी लेते हैं। अब करते हैं गाड़ी में फिट।
मैंने तो आते होंगे यार, दिन भी काम करते तुम्हारे। तो बहुत सारे भाइयों के फ़ोन आते हैं कि डेल्फी इंजेक्टर लॉक हो जाते हैं बहुत जल्दी, हम सर्विस करवा के लगाते हैं फिर से लॉक हो जाते हैं। तो जैसे हमने 3 नंबर और 4 नंबर इंजेक्टर ओपन किया है, तो हम 3 और 4 का सॉकेट नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। 1 और 2 हमने खोला नहीं है, तो 1 और 2 के सॉकेट लगे हुए हैं। 1 का भी लगा, 2 का भी लगा। अब गाड़ी हम इसी पोजीशन पे स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट होने के कुछ टाइम बाद जब हमारा कॉमन रेल में पाइपों में सब जगह बढ़िया डीजल भरा जाएगा, उसके बाद हम स्टार्ट गाड़ी में ही एक एक करके सॉकेट लगाएंगे, तो हमारे इंजेक्टर लॉक नहीं होंगे। करो स्टार्ट। बस बस इग्निशन ऑफ कर दे, इग्निशन ऑफ ऑन। अब ये 3 नंबर का सॉकेट हम लगा देते हैं। क्योंकि 2 सिलेंडर पे हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। करो स्टार्ट। बस बस, अब 4 का भी लगा दो। करो स्टार्ट। तो दोस्तों हमने चारों इंजेक्टर के सॉकेट लगा दिए, उसके बाद भी हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तो प्रेशर लो, जो हमारे कंट्रोल जो जाम हो रहे थे बार बार, जैसे कस्टमर ने 1 नंबर का इंजेक्टर डलवाया, फिर कुछ दिन चली गाड़ी, फिर दिक्कत आ गई, फिर अब 4 नंबर इंजेक्टर में फॉल्ट आ गया। तो हमने इसका फ्यूल फिल्टर चेक करा, तो फ्यूल फिल्टर की कंडीशन देखिए आप। तो इसकी वजह से दिक्कत आ रही है गाड़ी के अंदर, बार बार जो हमारे कंट्रोल वाल जाम हो रहे हैं। तो इसका फ्यूल फिल्टर भी चेंज करेंगे और फिर लगा के करते हैं गाड़ी को स्टार्ट, क्योंकि गाड़ी अभी हमारी स्टार्ट नहीं हुई है। डब्बा लगाने के बाद में गाड़ी स्टार्ट हो गई, लेकिन ओरिजिनल कनेक्शन करने के बाद में स्टार्ट नहीं हुई। तो इसलिए हमने फ्यूल फिल्टर खोला है, फ्यूल फिल्टर नया फिट करके और फिर करते हैं गाड़ी स्टार्ट। तो इंजन हो गया हमारा बिल्कुल स्मूथ, गाड़ी का पिकअप वगैरह भी बढ़िया हो गया है। लेकिन हम थोड़ी सी एयर निकालेंगे स्टार्ट गाड़ी में, क्योंकि इसके अंदर डीजल फिल्टर वगैरह चेंज किया है हमने, लाइन वगैरह भी पूरी क्लीन करी है, हवा मारी है। तो इसकी एयर ज़रूरी है निकालना। तो 3000 आरपीएम पर रखना एक्सीलेटर। तो ये डायग्नोस स्कॉर्पियो न्यू सिस्टम सिलेक्शन इंजन, रीड ट्रिपल कोड, नो ट्रिपल कोड।